तो दोस्तों, आज हम अपने स्वराज ट्रैक्टर से स्टंट कर रहे थे, तभी अचानक हमारा ट्रैक्टर पलट गया। लेकिन टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि अब आ चुका है हमारा ताकतवर टोचन किंग। अब देखना ये कैसे सिचुएशन को कंट्रोल करता है। हाईवे बार्डरां तो पार नेटवर्क तेरा, बाकी मुंडियां दे नालों बड़ा फर्क तेरा। हाईवे कादियां पहाड़ां च टका दे हासिया, मेरा तेरे च